ये जियो का 220 का मॉडल है। तो इसका जो प्रॉब्लम था, कस्टमर लेके आया था, रिंगर में साउंड नहीं आ रहा है। तो रिंगर में कोई थोड़ा चिच करके साउंड आ रहा था, मतलब क्लीन नहीं है, जोड़ भी नहीं है। तो इसका जो प्रॉब्लम है, ये रिंगर आईसी है और ये जो कॉयल है इसके बगल में ही एक छोटा सा कैपेसिटर है। कैपेसिटर का उसका पॉइंट से ये वाला पॉजिटिव है। तो इसमें क्या है, सप्लाई नहीं आ रहा था, मतलब इसमें 3 वोल्ट 7 से 5 वोल्ट तक आना चाहिए, लेकिन ये वोल्टेज नहीं आ रहा था। तो ये अब ये जो है ये डायरेक्ट पॉजिटिव, ये जो बैटरी का पॉजिटिव लाइन है इधर से कनेक्टेड है। तो इधर से ये वाला लाइन सही था, लेकिन इधर से ये वाला जो लाइन था ये कट गया, ये प्रॉब्लम था। तो इसलिए मैंने इधर से ये वाला तक, ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला नहीं, दोनों से कोई भी एक में आप जंप आउट कर सकते हो, इधर से इधर, तो आपका रिंगर का साउंड आ जाएगा। ये देखिए पूरा नीट एंड क्लियर, साउंड भी जोड़ हो गया इसमें। तो इसको मैंने सही करके लगाया, सिर्फ आपको दिखाने के लिए ऊपर से मैंने जंपर कर दिया। इसको ठीक तरह से लगाना पड़ेगा, नहीं तो फिर कट जाएगा तो साउंड का प्रॉब्लम होगा।